फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आई होप यू आर फाइन। हमारे यहाँ गाजियाबाद में बहुत मतलब सुबह से ही बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है। देखिए ये सुबह से हो रही है और लाइट नहीं आई है वे यहाँ पे। मेरी जहाँ पे मैं रहती हूँ वहाँ पे लाइट नहीं आई हुई है, कल आने में मेरी। तो देखो मेरी मम्मा मूवी देख रही है अंदर, मेरा भाई मम्मा के पास लेटा है। पूरे घर में हमारे अंधेरा हो रहा है। देखो बादल गरज रहे हैं, यहाँ पे मूवी चल रही है, अंधेरा हो रहा है, तो दिखने भी होगी। देख सी आई डोंट नो कौन सी मूवी, मुझे नहीं पसंद ये वाली मूवी। जो भी मूवी है मुझे अच्छी नहीं लगी, इसलिए मैं तो बालकनी में ब्लॉगिंग कर रहे थे। बट मैं सीरियसली बहुत बोर हो रही हूँ। और आप लोग बताइए क्या चल रहा है आपके यहाँ पे। हाँ, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता के जाना कि आपके यहाँ बारिश हो रही है या नहीं हो रही है। फ्रेंड्स देखो मैं हूँ, हेलो। सब्सक्राइब तो करना भूल ही गए होंगे, पता ही था मुझे। तो कर दो यार सब्सक्राइब, क्या डाला जाएगा, एक बटन मुक्का मार के जाओ उस पर, फटाफट से मुक्का मारो सब्सक्राइब बटन पे। लाइक पे उंगली मार देना अपनी। अगर आप लोग लाइक कर दोगे तो आपका कुछ क्या होगा। यहाँ पे हम कर रहे हो या और लाइक टू हमारे यहाँ हो रही है बारिश। टू अच्छा, ऐसे तो कैमरे में दिख नहीं रही होगी, तो नीचे देख लो, फर्श पूरा गीला हो रहा है। वहाँ पे भी पानी भर चुका है, सीरियसली पानी भर गया है भाई, क्योंकि मॉर्निंग से बारिश हो रही है। आपके यहाँ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि आप लोगों के यहाँ बारिश हो रही है या नहीं हो रही। अगर हो रही हो तो रेनिंग की इमोजी डाल देना, अगर नहीं हो रही हो तो क्लियर सन वाला इमोजी डाल देना कमेंट बॉक्स में। ज़रूर बताना जी। अगर इसने नहीं कमेंट करा इट मीन्स ये नहीं उसको कमेंट करना आता नहीं है। ये भी हो सकता है कि उसको ये वीडियो अच्छी लगी हो। जिसे भी वीडियो अच्छी लगी हो वो कमेंट करेगा, उसे नहीं लगी होगी वो कमेंट नहीं करेगा। करना, लेकिन सबको अच्छी लगेगी। मैं बहुत मेहनत से बनाती। एक चीज़ देखो, वेरी क्यूट थिंग, लुक एट। नहीं दिख रहा कुछ भी, पता है यहाँ पे पिजन है। हमारे यहाँ पे डस्टबिन रखा है, उसके पीछे सीरियसली पिजन बैठा है। बड़ी क्यूट है, बहुत क्यूट है। मेरे को दिखाना है लेकिन क्या दिखाऊँ मैं, काट लिया तो। जैसे कि शांति से हम बैठे हैं, दो आए टू गंदगी कर रही है बहुत ज़्यादा। अच्छा, आपको बोरी के होते हुए आपको बालकनी का टूर दे आता था। ये है मेरी बालकनी का गेट, ये आधी बालकनी और ये रही आधी बालकनी जहाँ मैं शूट कर रही हूँ। इस पर मैं शूट कर रही थी आज। वीडियो आ चुकी है, देखना मत भूलना। ओके ओके, वीडियो आ गई है मेरी, देखना मत भूलना और लाइक करना भी मत भूलना, चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलना। बाय। माय गॉड, मैं डर गई सीरियसली। डॉगी आ गया, शो। हेलो डॉगी, डॉगी को हेलो करो। सब इधर से उधर भाग रहे हैं, पता नहीं क्यों। सब अपने अपने घरों में हैं, कोई बालकनी में व्लॉगिंग कर रहा है। अभी एक उस घर में आंटी थी बाहर, लेकिन वो अंदर चली गई। इतनी बारिश हो रही, मैं ही पागल हूँ जो बाहर हूँ। क्या बोलूँ, डांटेंगे मुझे, क्या भी हो रखी। शो जाने ना, मुझे डरना है। भाग गया, मैं बुला रही थी वो भाग गया। लेकिन ऐसा क्यों? बाय।